Hello friends, in this video I will explain the English poem A Thing of Beauty written by an English poet John Keats. A thing of beauty means सुंदरता की बात। पोएम ए थिंग ऑफ ब्यूटी का आधार एक ग्रीक लेजेंड यानी कि दंत कथा है जिसमें एंडिमियन नाम के एक यंग शिफर्ड यानी कि युवा चरवाहा और ग्रीक देश की सिंथिया नाम के एक सुंदर चंद्रमा देवी को शामिल किया गया। एंडिमियन को एक बार सिंथिया पर दृष्टि थी और उसके बाद एंडिमियन सिंथिया को देखने के लिए, तलाश करने के लिए और उसे पाने के लिए संकल्प किया। सिंथिया को प्राप्त करने के लिए एंडिमियन को फॉरेस्ट से गुजरना पड़ा और भटकना भी पड़ा और समुद्र के नीचे तक जाना पड़ा। ये था पोएम का आधार। अब जानते हैं पोएम के सेंट्रल आइडिया के बारे में। इस पोएम के माध्यम से पोएट जॉन कीट्स एक चीज़ के सुंदरता पर हमें एक मैसेज दे रहा है। वो है एक खूबसूरत चीज़ या ब्यूटीफुल थिंग अंतहीन आनंद का स्रोत है। ये निरंतर सुख और आनंद देते हैं। इसकी सुंदरता कभी दूर नहीं होती और कभी फीकी नहीं पड़ती। इसकी सुंदरता बढ़ती जाती है और ये खूबसूरत चीज़ एक छाया की तरह हमें स्वीट ड्रीम्स, मीठे सपनों, गुड हेल्थ, अच्छे स्वास्थ्य एंड हेल्दी स्लीप यानी कि विश्राम से भरी नींद देती है, जो सांसारिक वस्तु यानी कि मटेरियलिस्टिक थिंग्स हमें नहीं दे सकती। अब चलिए पोएम के बारे में डिटेल्स जानने के लिए हम पोएम को पढ़ते हैं और जानते हैं। ए थिंग ऑफ ब्यूटी इज ए जॉय फॉर एवर। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेस. It will never pass into nothingness, but will keep a bower quiet for us and sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. Forever means always, हमेशा. Loveliness means beauty, सुंदरता. Bower means a pleasant shady place under trees और कुंज या मंडप. Then quiet means calm या शांत. पोएट कहते हैं कि एक सुंदर वस्तु सदा अनंत काल तक आनंद प्रदान करती है. इसकी सुंदरता बढ़ता ही जाता है. ये कभी भी फीकी नहीं पड़ती. ये हमें एक शांत कुंज या छाया प्रदान करती है और स्वीट ड्रीम से भरी स्वस्थ और विश्राम भरी नींद प्रदान करती है. इसलिए पोएट कहते हैं ए थिंग ऑफ ब्यूटी यानी कि सुंदर वस्तु सदा आनंद का स्रोत होता है और सदा बनी रहती है. Therefore, on every morrow are we reading a flowery band to bind us to the earth, spite of despondence of the inhuman dearth, of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching. Yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. Morrow means Savera, morning. Wreath means Mala Gutna, wreathing. Mala Gutna or making garland. Then despondence means Nirasha, discouraged. Dearth means above, not enough. Gloomy means उदासी
feeling sad. Then Paul means पर्दा या आवरण, something that makes things gloomy. Spirit means आत्मा, soul. पोएट कहते हैं, इसलिए हर सुबह हम सब फूलों का माला बनाते हैं ताकि हम पृथ्वी के साथ जुड़े रह सके। निराशा मानव जगत यानी कि ह्यूमन वर्ल्ड में ह्यूमैनिटी की कमी, उदासी के दिन, सभी कठिन और अंधकार से भरे रास्ते जो हमारे चलने के लिए बने हैं, इन सब के बावजूद भी सुंदरता के कुछ आकर हमारे निगेटिव विचारधाराओं को दूर करती है। Such the sun, the moon, trees old and young, sprouting a shady bone, for simple sheep, and such are daffodils with the green world they live in, and clear rills that for themselves a cooling covert make, against the hot season the mid forest break. Sprouting means विकसित होना, growing. Boon means वरदान, blessing. Daffodils means एक प्रकार का फूल. Green world means हरी दुनिया, forest. Rills means छोटी नदी. Against means against और विरुद्ध. Break means झाड़ियों की मोटा पाइल, a thick mass of bushes. पोएट कहते हैं, कुछ ऐसा ही सुंदरता का प्रतीक है सन एंड मून, छोटे बड़े पेड़ जो विकसित होते हैं और साधारण भैरों तथा अन्य एनिमल्स के लिए छाया के रूप में वरदान बनते हैं। डैफोडिल्स फूल खिलकर जंगलों या फॉरेस्ट की सौंदर्य बढ़ाते हैं। स्मॉल स्ट्रीम यानी कि छोटी नदियाँ और इसके स्रोत या करंट समर सीजन में खुद के लिए एक ठंडी आवरण बना लेते हैं। रिच विथ ए स्प्रिंकलिंग ऑफ फेयर मस्क रोज ब्लूम्स, and such too is the grandeur of the domes we have imagined for the mighty dead, all lovely tales that we have heard or read, an endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heavens brink. Sprinkling means बिखरना, scattering. Blooms means खिलना. Grandeur means प्रभावशाली, impressiveness. Dooms means कयामत या अंत, destruction. Then immortal means अमर, living forever. Brink means किनारा, extreme edge. जंगल के बीच जैसे मोटी झाड़ियाँ गुलाब या रोज़ फ्लावर्स से भरे होते हैं, साथ ही हम जो महान योद्धाओं के बारे में पढ़ते हैं उनके माइटी डेड यानी कि महान योद्धाओं के मृत्यु भी एक सुंदरता का प्रतीक है। वे सभी कभी भी ख़त्म नहीं होंगे और वे हमारे लिए एंडलेस फाउंटेन ऑफ इमॉर्टल ड्रिंक है, यानी कि अमृत जल के फव्वारे के समान है जो हम सभी पर वे अमृत जल स्वर्ग से बरसा रहा है और हमें अपने जीवन में इतने दुख होने के बावजूद भी इस धरती पर रहने का एक कारण देते हैं।